मेहुल अपने कुत्ते को टहलाने ले जा रहा था। कुत्ता भाग गया जो भाग गया। मेहुल उसे पकड़ नहीं सका, लेकिन उसने उसे एक पालतू जानवर की दुकान में प्रवेश करते देखा। दुकान के अंदर जाकर मेहुल को 4 कुत्ते मिलते हैं। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि मेहुल का कुत्ता कौन सा है? ए, बी या फिर सी या डी? और इसका राइट आंसर है डी। डॉग जिस कालर को देखने लिए वही कालर मेहुल के कुत्ते के पास भी है, इसीलिए डी कुत्ता मेहुल